नमस्ते भाई, राम राम कर लेना, नहीं करे तो रहने देना। एक बात बताओ यार, ये अंशराज है ना मेरा भाई, एक गाना निकाल रहा है काजल के ऊपर, तो आप बोलते हो उसको धमकी देते हो, उसको तो देते नहीं हो, और उसके दोस्तों को देते हो। क्यों भाई, ऐसे क्यों करते हो आप? अरे यार, वो जब आपको बोल रहा है, उसके ऊपर बोल रहा है भाई मेरे को जहाँ बुलाना चाहते हो वहाँ आ सकते हैं हम, तो फिर उसको दिक्कत क्यों है ये बताओ। या तो वो नहीं या हम नहीं, ये सुन लो, या तो फिर अगर जो कॉल करता है ना किसी की दोस्त के पास में, हमारे उसके पास दोस्त करे कॉल, हमारे नंबर हाँ मेरे नंबर बोल ले गया, हम लोगों के पास में करो कॉल। नंबर है मेरा 99 28 75 44 17, इस पे कॉल कर लेना, जहाँ बुलाते हो वहाँ पे आ सकते हैं हम। सुनो, ये थोड़ी है भाई, गरीब है तो भाई उसको कोई साथ नहीं दे रहा है तो उसकी बात छोड़ दे। ये थोड़ी है भाई, वो गरीब है तो उसको कोई साथ नहीं दे रहे। अरे वो बहुत इंसान, वो बहुत खतरनाक है, आप लोगों से तो बिल्कुल भी कम नहीं है वो। जहाँ बुलाने चाहोगे ना आप वहाँ पे आ जाएंगे। मैं उसका छोटा भाई हूँ सत्यनारायण, जो कर सकते हो वो कर लेना। हम भी सिंगर है, हम भी गाना गाते हैं, और अब निकालेंगे और निकालेंगे, जिसकी दम है ना वो रोक लेना, अब दोनों निकालेंगे। एक बात बताओ, तेरी भेड़ लगती है ये काजल, जिसको खिलाफ वो आवाज उठा रही काली छाली के बकरी है? ये बताओ, तेरी क्या भेड़ लगती है क्या, जो तू इसके खिलाफ आवाज उठा रहे? बोलो, हम किसी को गलत कहेंगे, किसी के ऊपर गलत हम ना तो किसी को गलत कहते हैं ना कहने देंगे। 1 8 9 5 5